हेलो दोस्तों, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे, उम्मीद करते हैं स्वस्थ होंगे। तो ये देखिए, आज मैं आप लोगों के साथ गुलाब जामुन की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो ये मैंने 9am ब्रांड है कोई, वो ले लिया है, 200 ग्राम है। तो इसमें से थोड़ा सा बनाऊँगी। और कुछ लोग होते हैं ना, सोचते हैं कि उनके माइंड में तो होता है कि हाँ मैं गुलाब जामुन बना लूँगी, लेकिन मन में एक हिचकिचाहट सी होती है कि यार कैसे बनाए, कहीं फट ना जाए, कहीं कोई गलती ना हो जाए स्टार्टिंग में ही कि गुलाब जामुन ख़राब हो जाए। तो इसलिए मैंने उन सब लोगों के मन में ये जो दुविधा होती है उन्हें दूर करने के लिए एक आसान से तरीके से बनाऊंगी जो बहुत ही अच्छा बनेगा और आप लोगों की जो हिचकिचाहट होगी वो भी दूर होगी। तो चलिए इसे अनपैक कर लेते हैं और उसके बाद थाली में ले लेंगे। तो ये देखिए, मैंने इसे ले लिया, हाफ़ ही लिया मैंने, हाफ़ बचा लिया है। और उसके साथ क्या ले रही हूँ ये भी मैं बता दे रही हूँ। ये मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है। आप चाहो तो नॉर्मल भी यूज कर सकते हो, या ऐसा कोई बात नहीं है कि गुनगुना ही होना चाहिए। और ये मैंने दूध ले लिया है, दूध का भी मैं यूज करने वाली हूँ क्योंकि खोया मैं यूज नहीं कर रही हूँ। लेकिन जब हम दूध से आटे को गूनेंगे थोड़ा सा मिला करके, तो हमें खोए का टेस्ट अपने आप ही मिल जाने वाला है। तो इसलिए मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर दी जाए। तो चलिए अब हम इसको गूँथ लेंगे। और हाँ, पानी मिलाना हो या फिर दूध मिलाना हो, जो भी मिलाना हो, आप उसको थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में करके डालो, क्योंकि अगर गीला हो गया तो हमारे पास कोई ऑप्शन बचेगा नहीं, हमें और बढ़ाना पड़ेगा अपना क्वांटिटी। इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डालो और अच्छे से गूँथ लो इसको। तो ये देखिए, मैंने इसको गूँथ लिया है, सीमा पाउडर को। और ये देखो आप, ये ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है ना ही ज़्यादा हार्ड है, मुझे इसी स्टेज तक चाहिए था। तो मैंने ये गूँथ लिया। और मैं इसको क्या करूँगी, 5 से 6 मिनट तक इसको ऐसे एक रुमाल से, कॉटन का रुमाल है उससे ढक दूँगी। और फिर उसके बाद जब तक 5 से 6 मिनट होते हैं तब तक हम चाशनी की तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने कढ़ाई रख दिया है, कढ़ाई हो गया है गरम। और इसमें मैं अब शुगर डाल दूँगी। और अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी को पहले बिल्कुल भी ना ऐड करें, और उससे क्या होता है ना कि हमें चाशनी जो हम बनाते हैं कभी बहुत ज़्यादा पतला हो जाता है, और या फिर कभी पानी की क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है, तो हमें उसको जलाना पड़ता है कि कब गाढ़ा होगा। तो इसलिए आप पहले शुगर डाल लो कढ़ाई में, फिर उसके बाद पानी को ऐड किया करो। तो ये हो गया एक ट्रिक पूजा की रसोई की तरफ से, जब भी आप चाशनी बनाए किसी भी मिठाई के लिए। तो ये था एक ट्रिक जो मैंने आपको बताया। तो इसको पकने देते हैं, और 5 से 6 मिनट हो भी चुके होंगे जब तक मैंने इसकी तैयारी की। तो चलिए अब हम जो मैदा आटा गूँथ के रखे हैं उसके बाउल्स बना लेते हैं, छोटे छोटे बॉल जैसे होते हैं। तो रही गया बताने के लिए, मेरे पास केसर है, तो मैं इसमें केसर 2 ऐसे थोड़ा सा डाल दूँगी। इससे क्या होगा ना, कलर चाशनी का थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। अगर आपके पास नहीं भी है तो डोंट वरी, घबराने की बात नहीं है, ये तो ऑप्शनल है। अगर आपके पास है तो यूज करो, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो ये अब हम इसको हटाएंगे और एक बार इसको अच्छे से हम फिर से मैश कर लेंगे। मतलब अच्छे से इसको थोड़ी देर के लिए 4 से 5 सेकंड लगेंगे, इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। फिर इसके आप अपने हिसाब से कितने छोटे बाउल बनाना चाहते हो वो अपने हिसाब से कर सकते हो। बॉल्स ऐसे छोटे छोटे आप ऐसे बाउल्स बना सकते हो, छोटे छोटे। वो आपकी मर्ज़ी है कि आप कितना बड़ा शेप देना चाहते हो गुलाब जामुन को। तो मैं भी बना लेती हूँ। ये देखिए, मैंने बाउल्स बना लिए हैं छोटे छोटे, और 12 पीस बने हुए हैं। मैंने ज़्यादा नहीं बनाया, नहीं आरुष टच मत करो। उसके बाद अब इसे मैंने कढ़ाई रख दिया है गरम होने के लिए, फिर इसके बाद इसे फ्राई कर लेंगे।
तेल हो गया है गरम, एकदम लो फ्लेम मैंने किया हुआ है और इसी में अब हम इसके बाउल्स को डाल देंगे। 2 बार में डालेंगे। तो ये देखिए कितने सुंदर कलर आए हैं, है ना। हम एकदम लो फ्लेम पे इसको बना रहे हैं। देखिए फूटा बिल्कुल भी नहीं है, कहीं कहीं से स्क्रैच हुआ है क्योंकि जो हम गोली बनाते हैं ना इसको जब राउंड शेप में, तो जहाँ जहाँ पे ऐसे थोड़े से दरार रह जाते हैं वो ऐसे ही हो जाता है, बट फटा बिल्कुल भी नहीं है। तो आपके भी मन की हिचकिचाहट बिल्कुल दूर हो गई होगी कि गुलाब जामुन बनाए, कहीं छानते वक्त ही एकदम से फूट ना जाए, या फिर और भी तरह की बहुत सारी बातें आती हैं मन में जब हम गुलाब जामुन बनाने की सोचते हैं तो। पर अब ये सब सारे डाउट ख़त्म होने वाले हैं क्योंकि पूजा ने अपनी पूजा की रसोई में शेयर कर दी है आपके साथ ये रेसिपी। तो सेम ऐसे ही बनाना, बिल्कुल भी घबराना मत। तो चलिए अब इसको निकाल देंगे इसी टाइम पे, नहीं तो ज़्यादा रेड हो जाएगा तो लोग इसको गुलाब जामुन के बजाय काला जामुन बुलाने लगेंगे, क्योंकि मार्केट में तो काला जामुन भी आता ही है। हमारी चाशनी जो बिल्कुल तैयार है, एकदम मुझे जैसे चाहिए था ना वो ऐसे ही हो गया है। और जो मैंने फ्राई करके निकाला उसे डाल दूंगी इसी में। ये देखिए मेरे गुलाब जामुन कितने परफेक्ट और कितने अच्छे कलर में आए हैं ना। ओ माय गॉड, कितने सुंदर लग रहे हैं ये देखने में। तो और आप अभी देखो ये स्पंजी होने स्टार्ट हो गए हैं अच्छे से गलने के लिए। तो ये मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखो आप, ये देखो मतलब बहुत ही सॉफ्ट होने वाला है। तो इसको 5 मिनट के लिए कम से कम कवर करके ढक देंगे। फिर उसके बाद मैं एक पीस आपको कट करके दिखा दूंगी और फिर आपके जो मन की जो डाउट है ना वो बिल्कुल ख़त्म होने वाली है। तो इस बार आपके घर में कोई भी फंक्शन पड़े या फिर जब भी आपका मन ऐसे ही कर देना गुलाब जामुन खाने का, तो आप घर में ही बना लिया करो यार। बाहर से लाने का क्या मतलब, कभी कभार खुद भी ट्राई करना चाहिए। खुद भी खाओ, घर में भी सबको मिठाई खिलाओ। तो चलिए इसको थोड़ी देर वेट करते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी। इधर मैंने ले लिया है एक बड़ा सा बाउल। तो मैं अपने गुलाब जामुन को इसमें ट्रांसफ़र कर लूँगी ताकि वो एक जगह सेफ हो सके करके मैं उसको रख दूँ। तो चलिए इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं कढ़ाई में से बाउल में। तो ये देखिए मैंने बाउल में सब निकाल लिया है और इसकी जो चाशनी है ना इसके ऊपर से डाल देंगे। और एक चीज़ मैं इसमें रखने वाली हूँ, ओ ये है मेरे पास गरी का गुरादा पड़ा हुआ था जो मैं यूज कर दे रही हूँ। इससे क्या होगा ना, ये एकदम मार्केट जैसा लुक आ जाएगा। तो फिर जब ऐसे कर देंगे तो आप कहोगे यार सच में मार्केट के गुलाब जामुन से तो अच्छा यही है कि हम घर में ही बना लें। तो ये देखो हो गया ना एकदम तैयार हमारा गुलाब जामुन। और आप सोच रहे होंगे कि मैंने आपको दिखाया नहीं कैसा हुआ है। तो अभी तो मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों मैंने इसे कट कर दिया। ओ माय गॉड, कितना अच्छे से गल गया। इसे अभी ज़्यादा टाइम भी नहीं हुआ है। आप देखो, खुद देख लो, मैं आपको ऐसे करके दिखाती हूँ। ये देखो मतलब इतना जूसी हुआ है ना ये कि मैं क्या बताऊँ आपको। बस मन कर रहा है कि अभी खा ही जाऊँ और खा के भी बता ही देती हूँ। वो टेस्ट तो एकदम ऑसम है भाई। मार्केट वाला टेस्ट आ रहा है जो कि घर में बन गया है। तो आप भी बनाइए और खाइए और पूजा की रसोई को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तभी तो आपके मोबाइल तक हमारी रसोई का जो नोटिफिकेशन है वो पहुंचने वाला है। तो चलिए हमारी ये रेसिपी बनके तैयार है आज की, जिसका नाम था गुलाब जामुन, जो मैंने आपके साथ शेयर किया। आई होप आपके मन में जो डाउट होगा गुलाब जामुन बनाने से पहले का वो दूर हो जाएगा इस वीडियो को देख करके। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।